सिरप में जहरीला फार्मूला, अब पूरा खेल खुलेगा। एमपी के जहरीले कफ सिरप मामले में अब बड़े खुलासे होने लगे हैं। कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मा के डायरेक्टर गोविंदन रंगनाथन को अरेस्ट कर लिया गया है। एसआईटी की टीम ने बुधवार रात करीब 1:30 बजे चेन्नई में दबिश देकर रंगनाथन को पकड़ा। तमिलनाडु के कांचीपुरम में रंगनाथन की फैक्ट्री और रजिस्टर्ड पते पर एसआईटी ने छापेमारी की और फैक्ट्री को सील कर दिया। एसआईटी ने कंपनी से अहम डॉक्यूमेंट, दवाओं के नमूने और प्रोडक्शन रिकॉर्ड भी जब्त किए हैं। रंगनाथन पर 20,000 रुपए का इनाम डिक्लेयर किया गया था। चेन्नई में रंगनाथन का चेन्नई बेंगलुरु हाईवे पर बना 2000 वर्ग फुट का अपार्टमेंट सील कर दिया गया है। जो एसआईटी जो यहाँ से गई थी छिंदवाड़ा से, उसके द्वारा जो श्रीशान फार्मास्यूटिकल्स के जो मालिक हैं रंगराजन, उनको जो है लेट नाइट उनको जो है राउंड अप किया गया और उनकी अरेस्टिंग की गई है। जो प्रक्रिया है उसके आगे के उनका मेडिकल और बाकी की जो कार्रवाई है वो चेन्नई से करके उनको फिर यहाँ लाया जाएगा। एमपी में मासूमों की मौत का जिम्मेदार बताया जा रहा रंगनाथन तमिलनाडु में फार्मास्यूटिकल फील्ड में 4 दशकों से काम कर रहा है। 1980 के दशक में पहली बार प्रोनिट नाम के न्यूट्रिशनल सिरप से दवा बाजार में कदम रखा था। यह सिरप गर्भवती महिलाओं के लिए था और उस समय बड़े ही कम समय में चेन्नई के घर घर में इस सिरप ने अपनी धाक जमा ली थी। प्रोनिट के बाद रंगनाथन ने धीरे धीरे अपनी कंपनी को बड़ा किया। साल 1990 श्रीसन कंपनी फार्मास्यूटिकल प्राइवेट कंपनी बनाई, जिसके बाद इसे एक प्रोप्राइटरशिप के तौर पर शुरू किया। दिलचस्प बात यह है कि कॉर्पोरेट मामलों के मंत्रालय के डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक 1990 में रंगनाथन की कंपनी को रजिस्टर से हटा दिया गया था। आमतौर पर कंपनियों का रजिस्टर से तब नाम हटाया जाता है जब वो रेगुलेटरी फाइल जमा नहीं करती। इस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के पते और इंडिया मार्ट और दवाई की पैकेजिंग पर दिए गए पते अलग अलग हैं, लेकिन चेन्नई के एक ही इलाके में है। जहरीली कफ सिरप बेचकर मासूमों की जान लेने वाले रंगनाथन को मध्य प्रदेश पुलिस ने अपने हिरासत में ले लिया। चेन्नई पुलिस की मदद से कोडम्बाकम इलाके में देर रात उनके घर से उनकी गिरफ्तारी की गई। अब बड़ा सवाल यह है कि क्या सिर्फ इनकी गिरफ्तारी से इस मामले का पटाक्षेप हो जाएगा, क्योंकि जिस श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी में ये कफ सिरप बनाया जा रहा था वहां पर रूल्स को किसी भी तरह से फॉलो नहीं किया गया। पिछले 11 सालों से धड़ल्ले से यहाँ पर ये कफ सिरप बनाया जा रहा था, लेकिन तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल विभाग की नज़र इस कंपनी पर नहीं पड़ी। तो ऐसे में सवाल ये उठ रहे हैं कि क्या इस विभाग के अधिकारियों को भी इसके लिए जवाबदेही उनकी तय नहीं की जानी चाहिए। जहाँ तक रंगनाथन का सवाल है, वो तमिलनाडु मेडिकल फील्ड में एक जाना पहचाना नाम है। 40 साल पहले उन्होंने इस मेडिकल फील्ड में ड्रग मैन्युफैक्चरिंग का काम शुरू किया था। हालांकि उससे पहले 80 के दशक में उन्होंने महिलाओं के लिए एक प्रोटीन सिरप बनाया था जो गर्भवती महिलाओं को जिसे दिया गया था, और वो प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गया था। हालांकि बाद में ये पता चला कि उसका भी लाइसेंस उनके पास नहीं था, जिसके बाद तमिलनाडु ड्रग कंट्रोल विभाग ने उस वक्त कार्रवाई करते हुए उस प्रोडक्ट पर पाबंदी लगा दी थी। उसके बाद उन्होंने छोटे मोटे प्रोडक्ट बनाए, नेजल सिरप बनाया, और उसके बाद 90 के दशक में श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी की स्थापना की गई और 2011 में इस कंपनी को ये कफ सिरप बनाने का लाइसेंस मिला, जिससे वो अलग अलग आयु वर्ग के बच्चों के लिए कफ सिरप बनाने का काम ये कंपनी करती है। गोविंदन रंगनाथन को अब एमपी लाया जा रहा है। अब हर छिपे सच से पर्दा उठेगा। मध्य प्रदेश की मोहन यादव सरकार फुल एक्शन मोड में है। छिंदवाड़ा में अभियान चलाकर घर घर से कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप की बोतल्स रिकवर की जा रही है। दूसरी दवाइयां भी चेक की जा रही हैं। नियम का पालन न करने वालों पर सख्त एक्शन का आदेश है।